मृणाल वर्मा, दीपक की पुरानी दोस्त, उसकी कॉलेज मेट और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड। और आज भी जब इनके कॉलेज में इनकी बात निकलती है, इन दोनों का नाम साथ में ले जाता है। आज भी दीपक मृणाल। और इतना ही नहीं, दीपक आज भी इससे बहुत प्यार करता है। और ये जो लव स्टोरीज लिखने में माहिर आपके हस्बैंड दीपक ठाकुर अपनी सारी कहानियां इनसे इंस्पायर होकर लिखते हैं। यकीन नहीं आता ना? कम विद मी, कम। तुषार, दीपक को पसंद नहीं कि ऐसे कोई भी उसके ऑफिस में जाए। रुक, पढ़ो। आज तुमसे अलग सही, लेकिन हर पल तुम्हारे साथ। आज हम एक दूसरे से दूर सही, लेकिन दिल दूर नहीं। आज मैं किसी और का सही, लेकिन कभी किसी और का नहीं। प्यार हमेशा तुमसे था, आज भी तुमसे है और शायद हमेशा रहेगा। तू रहे या ना रहे, तू दिखे या ना दिखे, तेरा एहसास हमेशा रहेगा। मैं और किसी का होकर भी और किसी का हो न सका, क्योंकि मेरा दिल तेरा होकर रहेगा। कम से कम दरवाजा तो बंद कर देती। तो मुझे ऐसा लगता कि तुम्हें मुझे धोखा देने की शर्मिंदगी तो है। तुम धोखे की बात करोगे? ये प्लान था तुम्हारा, हाँ? इसलिए तुषार को तुमने मेरे पीछे लगवाया था, ताकि वो मुझे बार बार घर के बाहर लेके जाए और तुम लोग यहाँ रंगरलियाँ मनाओ। जबान संभाल के बात करो दीपक। रंगरलियाँ मैं नहीं, तुम मना रहे थे, और वो भी किसी एक के साथ नहीं। अपनी चोरी पकड़ी गई तो मुझ पे इल्जाम लगा रही हो, हाँ? मैं इस तुषार के साथ बाहर भी जाता था ना, तो सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए। पर मुझे कहाँ पता था कि यहाँ ये सब हो रहा है। जो बाहर हो रहा है उससे तो कम ही है। समझ नहीं आ रहा है, अब क्या नाम लेके बताना पड़ेगा कि तुमने नताशा, तनीषा और मृणाल के साथ क्या क्या किया है? ये सब वो लड़कियां हैं जिन्हें तुषार ने मुझसे मिलवाया था, और मेरा इनके साथ कुछ नहीं हुआ है। झूठ बोल रहे हो तुम। मैंने खुद तुम्हें अपनी आंखों से ऑफिस में देखा है उस तनीषा के साथ। हाँ, ये सच है कि वो मेरे ऑफिस में आई थी मुझसे मिलने, और ये भी सच है कि उसने मेरे करीब आने की भी कोशिश की थी। How dare you? तुम तुषार की दोस्त हो और इसलिए मैंने तुम्हें घर में घुसने दिया, और तुम? Excuse me. भाड़ में गया तुम्हारा excuse. Get out. तमीज से पेश आ, समझा? तमीज गई भाड़ में। निकलो मेरे घर से। Get out. निकलो। मैंने तुषार को वॉर्न भी किया था कि आइंदा मुझे ऐसे लोगों से मिलवाया तो अच्छा नहीं होगा। अब ये नाटक बंद करो शिखा। मुझ पे इल्जाम लगा के तुम अपनी गलती को जस्टिफाई नहीं कर सकती हो। I want divorce.